दोपहर के बज गए 1 और मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है क्योंकि मुझे जल्दी से खाना बनाना है और खाना भी जो है जल्दी जल्दी बनाना है क्योंकि 1:30 बजे तक हम खाना जो है खा लेंगे। यहाँ पे देखिए सुहाना का पालक पनीर मिक्स है, मैं इसकी हेल्प से ही जल्दी जल्दी बनाऊंगी ताकि मेरा टाइम भी सेफ हो और मैं जल्दी से अपना जो है काम ख़त्म कर लूँ। आज हमारे घर पर जो है सिलेंडर ख़त्म हो गया था, सुबह 9 बजे ही ख़त्म हो गया था जब मैं दूध गर्म कर रही थी। तो मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कोई बात नहीं, मैं दोपहर तक तुम्हें ला दूंगा, लेकिन वो और ज़्यादा लेट हो गए, वो पूरा 1 बज गया। और वैसे हम 1 या 1:30 बजे तक खाना खा लेते हैं, लंच कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे अब क्या करें, 1 बजे तो सिलेंडर आया है तो आधा या फिर 45 मिनट्स तो लगेंगे ही। मैंने सारी चीज़ें पहले ही तैयार करके रख ली थी क्योंकि मुझे पता था जैसे ही वो आएंगे जल्दी से मैं जो है खाना बना लूँगी। यहाँ पे देखिए मैंने पालक जो है कल ही परचेज़ किया था मार्केट से और बहुत ही ज़्यादा कच्चा कच्चा पालक था और बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। तो मैंने सोचा चलो किसी को हमारे जो नेबर्स हैं उनको भी देंगे, लेकिन नेबर को कहाँ से देंगे, हम तो खुद 1 बजे जो है वो आए और 1 बजे तो मैंने खुद स्टार्ट किया, कम से कम 2 तो बज ही जाते और 2 बजे तक उन्होंने लंच कर ही लेना था, फिर अच्छा भी नहीं लगता। तो इसलिए मैंने क्या किया कि मैंने सोचा चलो मैं जल्दी बनाने की ट्राई करती हूँ। यहाँ पे मैं साथ में राइस जो है वो भी जो है बना रही हूँ, वो भी ज़ीरा राइस। पहले मैंने सोचा बॉयल्ड राइस बनाऊँ, मैंने सोचा नहीं बॉयल्ड राइस नहीं, आज मैं ज़ीरा राइस बनाती हूँ। सिंपल सा है, ऐसा नहीं है कुछ करना पड़ेगा। और बस इसके अंदर जीरा और प्याज डाल दिया, तेल के साथ तड़क दिया और साथ में पानी डाल के और साथ में जो है राइस डाल दी और 4 सीटी लगा दी, क्योंकि यहाँ पे ये अरवा चावल है तो इसलिए इसमें 4 सीटी लगेगी। फिर भी ये नहीं पके थे तो आप थोड़ा सा और पानी इसके अंदर ऐड कर दीजिए। यहाँ पे जो है पालक पनीर को तड़का दे रही हूँ। इसके अंदर जो है तेल डाला है, मस्टर्ड ऑयल डाला है और उसके अंदर प्याज डाले हैं और प्याज छोटे छोटे कटिंग कर लीजिए और बाद में टमाटर डाल दीजिए। बहुत ही ज़्यादा बिजी जो है शेड्यूल होता है, कभी कभी क्या होता है कि हम सारा दिन फ्री रहते हैं और एकदम से ही हमारे पास इतना सारा काम आ जाता है कि हमें खुद को भी नहीं पता लगता क्या करें क्या नहीं। अगर इतने टाइम से मैं सुबह से फ्री थी तब मेरे पास काम नहीं था और एकदम से ही अब सिलेंडर आया तो हस्बैंड बोल रहे थे जल्दी जल्दी से बना के दो। मैं जल्दी से कैसे बना के दूँ, मैं तो जैसे है वैसे ही बना के दूंगी। यहाँ पे देखिए टमाटर वगैरह सभी मैंने इसके अंदर जो है ऐड कर दिए हैं। इसके अंदर जो है बाद में जो मसाला हमने पीसा था इसको पानी में जो है पानी में भिगो के रखा था और उसके बाद इसके अंदर हम ये ऐड कर देंगे और इसको जो है अच्छे से मिला देंगे। मिला के जो है कहते तो हैं कि इसका जो टेस्ट है वो अच्छा होता है, लेकिन मैं पहली बार ही इसको बना रही हूँ। इससे पहले मैंने पनीर का मिक्स जो है वो बनाया था तो वो थोड़ा टेस्टी था, ठीक लगा, मेरे हस्बैंड को पसंद आए। मुझे ऐसी चीज़ें थोड़ी कम ही पसंद है, मुझे घर की चीज़ें ज़्यादा पसंद है। ऐसे मिक्स मसाले वगैरह इतना मैं नहीं डालती, फिर भी कभी कभी अगर टाइम हो या फिर टाइम कम हो तो हम ये चीज़ें बना लेते हैं ताकि टेस्टी बन जाए। और उसके बाद जो है इसको अच्छे से मिक्स किया और इसके बाद जो है जब तेल इसका अलग हो गया तब इसके अंदर जो है हमने ग्रेवी डाल देनी है पालक की, क्योंकि पालक हमने बॉईल किया था, ठंडा कर लिया और उसके बाद इसकी जो है इसको अच्छे से पीस लिया। देखिए कितना अच्छा जो है कलर है, पूरा ग्रीन ग्रीन है, कोई कलर फिलहाल चेंज नहीं हुआ। इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मैंने इसके अंदर जो है ठंडा पानी ऐड कर दिया था और ठंडे पानी में थोड़ी देर रख दिया था, उसके बाद इसको जो है पीसा था। अब ये जब पकेगा तब इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा और बस इसके अंदर जो है हमें अच्छे से इसके अंदर हमें नमक वगैरह ना मिर्ची ना कुछ भी नहीं डालना। इसके अंदर सारे मसाले ऑलरेडी है, सिर्फ हमने ऑनियन डालना है, टमाटर डालना है, ज़ीरा वगैरह डालना चाहते हो डाल दीजिए और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं डालना। ये ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा स्पाइसेस से भरा हुआ है। और अगर मैं इसके टेस्ट की बात करूँ तो इसका टेस्ट अगर सच बताऊँ मुझे कोई ख़ास पसंद नहीं आया। इसका जो टेस्ट था बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, जैसे दालचीनी का टेस्ट होता है और जो वो स्टिक सी होती है ना, क्या बोलते हैं वो जो खड़े मसालों में डंडी डंडी सी होती है ना, मुझे नहीं पता उसको क्या बोलते हैं, कैरामंड या सिनेमेड क्या बोलते हैं। तो वो इसके अंदर जो टेस्ट था वो टेस्ट नॉर्मल भी नहीं था, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टेस्ट था और इतना टेस्ट इसमें अच्छा नहीं लगता। अगर हम सिंपल तरीके से घर के मसाले से बनाते तो ज़्यादा अच्छा लगता। फिर भी चलो कोई बात नहीं, कभी कभी ट्राई भी करना चाहिए। हम एक बार बना लिया अगली बार नहीं बनाएंगे, पर मुझे खास पसंद नहीं आया। मुझे लग रहा था कि ऐसे मैं सिंपल बनाती तो शायद ज़्यादा अच्छा लगता है। चलो वो तो कोई बात नहीं, फ़िलहाल तो बन गया। यहाँ पे देखिए आलू और बीन्स की जो सब्ज़ी है वो यहाँ पे मैं रेडी कर रही थी। तो मैंने उस साइड पे छोटे गैस पे जो है पालक पनीर चढ़ा दिया और यहाँ पे जो है आलू और बीन्स की सब्ज़ी मैंने पहले ही कटिंग कर ली थी। कटिंग मैंने सब कुछ पहले ही कर लिया था, सिर्फ इनको तड़का ही लगाना था। यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें जो है वो उसको मैंने निकाल लिया था। उसी कढ़ाई के अंदर मैंने जो है तेल डाला है और लहसुन डाला है और थोड़ा सा अदरक जो है चॉप करके डाल दिया और इसके अंदर जो पालक था इसको तड़का लगा दिया थोड़ा सा वो करके। और उसके बाद देखिए इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, फिर से मैंने इसको अपनी जो है पैन में डाल दिया है और इसको जो है मैं यहाँ पे अच्छे से जो है मिला लूँगी। और फ्रेंड्स आजकल आप मेरे चैनल को ना लाइक करें ना शेयर करें ना सब्सक्राइब करें, क्या बात हो गई है, थोड़ी सी जो है हेल्प कर दीजिए, थोड़ा सा चैनल मेरा भी ग्रो हो जाए। मेरा भी बड़ा दिल करता है मेरा भी एक चैनल हो, तो आप अगर करेंगे तभी मेरा मन करेगा वीडियोस वगैरह बनाने का, नहीं तो मन ही नहीं करता। दिल करता है कोई लाइक तो करता नहीं है ना कोई देखता है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप देखा भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें।
और ऐसे जो है ये हमारी ग्रेवी जो है बन गई है पालक पनीर की। बस इसको जो है मैंने अच्छे से पका दिया था। पहले यहाँ इसके अंदर मैं पनीर भी थोड़ा कम ही डाल रही थी, मुझे लग रहा था कि इसका टेस्ट थोड़ा स्ट्रॉन्ग सा लग रहा था। मुझे लगा कि ऐसा ना हो कि अच्छा भी ना बने और उसके बाद जो है मेरे पनीर भी वेस्ट जाएँ। यहाँ पे देखिए राइस वहाँ पे आप देख पा रहे हैं, दिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। मेरे हस्बैंड को ऐसी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, वो तो बोल रहे थे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए मैं अपने टेस्ट की बात करूँ, मुझे थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर आ रहा था, मुझे इतने स्ट्रॉन्ग फ्लेवर अच्छे नहीं लगते दालचीनी वगैरह तेज़पत्ता के। तो आई होप कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप भी ज़रूर बनाएं, लेकिन सुहाना के मसाले से नहीं, आप खुद प्याज टमाटर कटिंग करें और अच्छे से बनाएं तड़का लगा के। लहसुन का मज़ा ही आ जाएगा, राइस या रोटी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए ठीक है, बाय। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।